आपको पहले अच्छा से? लग रहा है मेरे को, अच्छा लगता है। अच्छा लग रहा है। यहाँ पे कितने साल से आपको दर्द था कमर का? मेरे को 15-16 साल से था। मैं चलता था, थोड़ा बहुत दवा लेती थी, आराम करती थी, व्यायाम करती थी, चलता था। अब इधर आने के बाद मेरे को कमर में जो था वो 60-70% ठीक हो गया है। अच्छा, अभी यहाँ पे कितना सेटिंग हुआ आपका? आपका मेरा 5 सेटिंग हो गया अभी। 5 सेटिंग। 5 सेटिंग में आपको कितना 100 में से कितना टका? 70-80% ठीक